हेलो एंड वेलकम टू द फास्ट एंड फ्लुएंट इंग्लिश। दिस इज प्रभात कुमार। मेरा नाम प्रभात कुमार है। बारिश का मौसम है तो हम लोग बारिश की बातें कैसे करें? हाउ टू टॉक अबाउट रेन। आज हम लोग एक्सप्रेशन पढ़ेंगे कि बारिश की बातें कैसे करें। कैट्स एंड डॉग्स, वी यूज कैट्स एंड डॉग्स। हम लोग कैट्स एंड डॉग्स यूज करते हैं। इट इज ओल्ड फैशन। ये ओल्ड फैशन हो गया। कैट्स एंड डॉग्स अब रियल लाइफ में कोई यूज नहीं करता। सो वी लर्न इंस्टेड ऑफ कैट्स एंड डॉग्स के बदले हम कौन सा एक्सप्रेशन यूज करेंगे। तो इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पूरी तरह आखिरी तक देखें। और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट जरूर करें, लाइक करें और शेयर भी करें। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। जब हम रेन की बात करते हैं तो हम बाहर निकलते हैं और बारिश होने लगती है, तो हम उसको कैसे बोलेंगे? हम बाहर गए और बहुत तेज बारिश होने लगी। सो फर्स्ट एक्सप्रेशन इज स्काई जस्ट ओपन्ड। सो आई वाज वॉकिंग आउटसाइड। I was walking outside and the sky just opened. I was walking outside and the sky just opened. So हम लोग बाहर घूम रहे थे और बहुत जोर से बारिश होने लगी, अचानक बारिश होने लगी। नाउ सेकंड एक्सप्रेशन इज pouring outside। pour मतलब होता है कोई भी चीज उड़ेलना। तो जब हम बहुत तेज बारिश होगी तो हम लोग pour का यूज करेंगे, pour वर्ड्स का यूज करेंगे इंस्टेड ऑफ कैट्स एंड डॉग्स। कैट्स एंड डॉग्स का यूज नहीं करेंगे। सो इट्स pouring outside। So it's pouring outside। नेक्स्ट एक्सप्रेशन यूज कर सकते हैं, it's pouring down out there। It's pouring down out there। It's pouring down out there। Alright? मतलब बहुत तेज बारिश हो रही है बाहर। It's pouring down out there। या फिर it's pouring outside। और भी उससे भी ज्यादा तेज बारिश हो रही है तो हम क्या यूज कर सकते हैं? बकेटिंग। बकेटिंग मतलब बाल्टी से पानी उड़ेलना, बकेटिंग। सो it's bucketing it down out there। It's bucketing it down out there। It's bucketing it down out there मतलब जैसे बाल्टी से पानी उड़ेल रहा है बाहर। या फिर नेक्स्ट एक्सप्रेशन उसके बदले क्या यूज कर सकते हैं? throwing it down। So it's throwing it down out there। So it's throwing it down out there। तो हम कैट्स एंड डॉग्स से बदले इन सारे एक्सप्रेशन का यूज कर सकते हैं ना। जब बारिश रुक रुक कर होती है फिर हम कैसे यूज करेंगे? हाँ, व्हाट एक्सप्रेशन टू यूज? जब बारिश रुक रुक कर होती है बंद हो जाती है, होती है बंद हो जाती है, ऑन एंड ऑफ। सो इट्स raining on and off। So it's raining on and off। जब थोड़ी थोड़ी बारिश होती रहेगी, जब हम कौन सा एक्सप्रेशन यूज करेंगे? जब थोड़ी बहुत बारिश होगी तो ड्रिजलिंग। It's
drizzling outside. So it's drizzling outside. बारिश हो रही है थोड़ी थोड़ी. सेकेंड यूज कर सकते हैं एक्सप्रेशन spitting a bit. So the clouds are spitting a bit out there. स्पिट मतलब क्या होता है? थूकना. थोड़ी थोड़ी बारिश होती रहेगी तो हम इस फ्रेज का यूज कर सकते हैं. The clouds are spitting a bit out there. या फिर the clouds are spitting a bit outside. हम ये भी यूज कर सकते हैं. Now, जब थोड़ी थोड़ी बारिश होती रहती है तो हम trying to rain भी यूज कर सकते हैं. So it's trying to rain. मतलब बारिश होने की कोशिश कर रही है. अब जब बाहर बादल लगा हुआ है फिर उस बात को हम कैसे करेंगे? How will we express? So first expression is overcast. It's overcast. जब बादल लगा हुआ है it's overcast. या फिर हम यूज कर सकते हैं it's so gloomy out there. बहुत ग्लूमी हो जाता है एनवायरमेंट बाहर का. So it's so gloomy out there. या फिर तीसरा यूज कर सकते हैं बाहर की स्थिति दयनीय है, बारिश होने वाली है. So miserable वर्ड यूज कर सकते हैं. It's miserable out there. या फिर ऐसे सेंटेंस भी यूज कर सकते हैं those clouds are definitely don't look happy. Those clouds are definitely don't look happy. मतलब खुश नहीं है, बारिश हो सकती है. नाउ अब आपके साथ जो फीलिंग होती है जब बाहर कभी बारिश में भीग जाते हैं तो फिर उस बात को हम कैसे करेंगे? So I got caught in the rain. I got caught in the rain. मैं बारिश में फंस गया, पकड़ा गया बारिश में. या फिर और जब हम बारिश में भीग जाते हैं तो हम थोड़ा भींगा रहते हैं तो हम वेट वर्ड यूज कर सकते हैं. जब उससे ज्यादा भींगे होते हैं तो सोक्ड वर्ड यूज कर सकते हैं. और जब बहुत ज्यादा भींगे हुए होते हैं तो ड्रेंच्ड वर्ड यूज कर सकते हैं. सो आई एम वेट, आई एम सोक्ड और आई एम ड्रेंच्ड. तो ये कुछ एक्सप्रेशंस थे जिससे हम लोग बारिश की बात कर सकते हैं. बिकॉज इट इज द रेनी सीजन और रेनी सीजन है तो हम बारिश की बात करेंगे. तो दीज आर सम ब्यूटीफुल एक्सप्रेशंस. ये कुछ सुंदर एक्सप्रेशंस हैं जो आप डेली लाइफ में यूज कर सकते हैं. अब आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं. और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब भी करें चैनल, लाइक भी करें और प्लीज अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें. मैं फिर आऊंगा नए वीडियो के साथ. तब तक के लिए बाय, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.